छोटे बच्चे पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, एक यही नहीं पढ़ रहे हैं, तो इनसे पूछते हैं आकर, आपकी एग्जाम की तैयारी हो चुकी है? हाँ मैम, मेरी तो पूरी एग्जाम की तैयारी हो चुकी है। वो कैसे? ये देखो ना, एक तो ये रही, ठीक है, फिर यहाँ है, फिर ये देखो यहाँ है, ये तो गिर गई अभी है, और भी है, दिखाऊं? नहीं बस आप इतना श्योर कैसे हो कि यही एग्जाम में आएगा? मैम, जिन्होंने पेपर बनाया ना वो मेरी बंदी के फादर है, तो मेरी बंदी ने कल रात को ही मेरे को पेपर दे दिया था। तो आपको डर नहीं लगता अगर आप पकड़े गए तो? नहीं मैम, मैं नहीं पकड़ा जाऊंगा। क्यों? ये स्कूल ही मेरे पापा का है ना। मोटी जान मोटा